नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर दीपक आपके अपने यूट्यूब चैनल मेडिक गुरु में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम कोरेक्स डीएक्स कफ सिरप के बारे में बताएंगे। इसके कंपोजिशन, इसके यूज, इसके डोज, इसके साइड इफ़ेक्ट, स्टोरेज, एमआरपी, मैन्युफैक्चरिंग, इन सब के बारे में विस्तार से बताएंगे। दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक देखें जिससे आपको इसकी पूरी जानकारी मिल सके। दोस्तों, कंपोजिशन की बात करें तो इसमें दो कंटेंट पाए जाते हैं। डेक्स्ट्रोमेथोर्पेन हाइड्रोब्रोमाइड जो कि 10 mg पर 5 ml की डोज मिलती है। क्लोरफेनिरमिन 4 mg पर 5 ml की डोज मिलती है। दोस्तों, मैन्युफैक्चरिंग और मार्केटिंग की बात करें तो ये फाइजर लिमिटेड द्वारा बनाई गई है। स्टोरेज की बात करें तो इसको स्टोर कर सकते हैं 25 डिग्री सेल्सियस से कम तापमान में, और इसको धूप से बचा के रखना है, अवे फ्रॉम सनलाइट। प्राइस की बात करें तो यह 100 ml की सिरप 145 रुपये में मिल जाती है। यूजेज की बात करें तो ये किस किस बीमारी में यूज कर सकते हैं। यूज टू ट्रीट ड्राई कफ, सूखी खांसी में यूज कर सकते हैं। दोस्तों, इसको एलर्जी के सिम्टम जैसे कि रिलीफ फ्रॉम रनिंग नोज, वाटरी आइज, इचिंग, स्वेलिंग, कंजेक्शन और स्टिफनेस। इसको जुकाम, नाक बहता है, उसमें रनिंग नोज में आँखों से पानी आता है, खुजली होती है, सूजन आती है, उसमें एलर्जी के सिम्टम में इस सिरप को यूज़ कर सकते हैं। जो भी जुकाम, सर्दी के सिम्टम हो उस सिरप में इसको यूज़ कर सकते हैं। रिलीफ ओवरऑल कफ एंड कोल्ड। मैकेनिज्म ऑफ एक्शन की बात करें तो यह कैसे काम करता है। इसमें दो कंटेंट मिलाए जाते हैं, क्लोरफेनिरमिन और डेक्स्ट्रोमेथोर्पेन। क्लोरफेनिरमिन जो कि एक तरह की एंटीहिस्टामिक ड्रग है जो एलर्जिक सिम्टम्स को बंद करती है, जैसे कि आपको स्नीजिंग है, रनिंग नोज है, वाटरी आइज है, इचिंग है, स्वेलिंग है, कंजेशन है, इन सब में इसको यूज़ कर सकते हैं। दूसरा डेक्स्ट्रोमेथोर्पेन, ये एक कफ सप्रेसेंट है जो कि दिमाग में सिग्नल्स जाते हैं कफ बनाने वाले नर्व्स के, उन्हें ब्लॉक कर देता है। ये ओवरऑल रिलीफ करता है कफ, कोल्ड और एलर्जिक सिम्टम्स को। दोस्तों, इसके डोजेज की बात करें तो यह दवाई आप डॉक्टर्स और फार्मासिस्ट की सलाह के अनुसार यूज करें। अडल्ट की बात करें तो यह 10 ml की डोज सुबह शाम दिन में 2 बार यूज कर सकते हैं। यह सिरप गर्म पानी के साथ लेने से इसका रिजल्ट बेटर मिलता है। दोस्तों, प्रिकॉशंस वार्निंग की बात करें तो इस सिरप को प्रेग्नेंट और ब्रेस्ट फीडिंग वाली औरतें डॉक्टर की सलाह से यूज़ करें। यदि आपको यूरिनरी प्रॉब्लम, पेशाब में कोई प्रॉब्लम है और प्रोस्टेट एनलार्ज, प्रोस्टेट का साइज बढ़ा हुआ है तो आप इस सिरप को यूज़ ना करें। यदि आप अल्कोहल यूज़ करते हैं तो इस सिरप का यूज़ ना करें, क्योंकि इसको लेने के बाद आपको सुस्ती और नींद का अनुभव होगा। दोस्तों, यह सिरप हम 12 साल से नीचे के बच्चे को रिकमेंड नहीं करते। दोस्तों, इसके साइड इफ़ेक्ट्स की बात करें तो ड्राई माउथ, ब्लड विजन, आंखों के सामने थोड़ा धुंधलापन, कंस्टिपेशन, थोड़ा कब्ज महसूस हो सकता है और रेस्टलेसनेस, थोड़ी थकान महसूस हो सकती है।